मैं स्मिता नारंग का बस जैसे टीवी पे देख के पता चला कि मेरा बच्चा मतलब खाना खाता नहीं था, तो बस उसी के लिए मैं वीडियोस देख रही थी, तो पता चला कि स्मिता नारंग भूख के लिए अच्छी दवाई वगैरह देते हैं। तो उनका एक अदरक और शहद वाला रेसिपी मैंने देखा, वो मुझे अच्छा लगा तो मैंने उनको ट्राई किया, और बस उसी के बाद उनका फिर हम लोग यहाँ पे उनको ट्रीटमेंट शुरू किया। अहमद है इनका नाम। इनको तो सर्दी और बुखार, कफ, खांसी और फीवर ज़्यादा रहता था और वॉमिटिंग रहती थी। आयु शक्ति के बारे में ऐसे ही हम लोग इंक्वायरी करें तो पता चला टीवी से ही। From 2016 to until today also I'm getting this one treatment continue. ट्रीटमेंट का एक है कि हम लोग अभी सिर्फ आयु शक्ति के जो ट्रीटमेंट मेडिसिन लेते हैं वही मेडिसिन हम कंटिन्यू करते हैं। आई डोंट वांट टू गो एनी डॉक्टर नाउ, ओनली कंटिन्यू दिस मेडिसिन टेकिंग द रेगुलरली। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट इम्प्रूवमेंट एक है कि अभी उसको बुखार यानी टेम्परेचर बुखार नहीं होता है, वॉमिटिंग नहीं होती है, और उसका डाइजेशन का सिस्टम भी सही हो गया है। अभी ही टेकिंग द फूड आल्सो प्रॉपरली नाउ। अभी हम लोग आगे ट्रीटमेंट ये कर रहे हैं कि उसका वेट गेन होना चाहिए और हाइट उसकी गेन हो रही है ऑलरेडी, ऑन टू मोर हाइट होना चाहिए। इसके लिए इसको कंटिन्यूशन हम मेडिसिन कंटिन्यू कर रहे हैं। हमको पता चला कि आयु शक्ति में ट्रीटमेंट होता है और हाइट का प्लस वेट गेन का और इनका डाइजेशन का। जब हमको पता चला तो फिर हमने सर्च किया कि इनके ब्रांचेस किधर किधर हैं। तो हमको पता चला कि बॉम्बे में है ब्रांचेस इनके, और नियर अबाउट, क्यों तो मेरी जो सिस्टर रहती है यहाँ पे नियर अबाउट द मलाड, तो हमने चॉइस किया कि मलाड के ब्रांच में हमको इजी पड़ जाएगा और हम कंटिन्यू ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे। तो हमने फर्स्ट टाइम 2016 में आया यहाँ पे, डॉक्टर स्मिता नारंग से मिला, तो आई एम वेरी हैप्पी, आई एम इम्प्रेस्ड विद डॉक्टर स्मिता नारंग। तो जब उन्होंने हमको एक्सप्लेन किया कि हमारे बच्चे का क्या प्रॉब्लम्स है, तो उन्होंने हमको हेल्प किया कि हाउ टू ट्रीट माय चाइल्ड। तो फिर हमने उसी तरह से हमने चाइल्ड को ट्रीट किया और कंटिन्यू मेडिसिन भी कंटिन्यू किया। जब मेडिसिन उनको आफ्टर 1 ईयर जब हमको पता चला कि हमारे बच्चे में ग्रोथ है, तो फिर हमको हाइट में भी इम्प्रूवमेंट मिला और उनके वेट में भी इम्प्रूवमेंट मिला, और नाउ माय चाइल्ड आल्सो वेरी गुड हेल्थ। तो मुझे ये पता मेडिसिन पे ट्रस्ट हो गया कि नाउ आई एम गेटिंग समथिंग फ्रॉम दिस मेडिसिन। तो इससे ये फायदा हुआ कि हमको कि ये मेडिसिन का साइड इफेक्ट नहीं होने की वजह से हम बिना झिझक ये मेडिसिन ले सकते हैं। इससे हमको ये फायदा होता है, और इसीलिए हम लोग हर साल जब भी खास ट्रीटमेंट के लिए इंडिया आते हैं फ्रॉम जिद्दा, आई एम वर्किंग इन सऊदी अरेबिया इन जिद्दा, तो हम लोग सिर्फ मेरे बच्चे के ट्रीटमेंट के लिए हम लोग यहाँ पे आते हैं स्मिता नारंग से अपॉइंटमेंट लेके, और इसको कंटिन्यू मेडिसिन कंटिन्यू करते हैं एवरी ईयर। इसी तरह हम लोग हमारे बच्चे का ट्रीटमेंट कंटिन्यू कर रहे हैं। इंशाल्लाह आई विल गेट द गुड थिंग्स फ्रॉम आयु शक्ति। एक्चुअली के डाइट को जो डॉक्टर ने जो हमको बताया था जिस तरह से उसको डाइट देना है, तो हमको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम ये हुई कि जो उन्होंने जो फूड बताया था आई कैनॉट गेट इजीली देयर। तो हम यहाँ से यानी इंडिया से ही उसको बाय करके कैरी करके वहाँ पे जाते थे और उसी फूड को कंटिन्यू करते थे हम लोग। मतलब इस तरह हमने हमारे बच्चे को एज पर डॉक्टर which one giving the instruction, same instruction I am following to my child. Actually ये मेडिसिन लेने के बाद मेरे बच्चे में ये इम्प्रूवमेंट आया। He is very sharp and he is excellent in the school also and Arabic madrasa also. He is in the first position in the school, International Indian Embassy School in Jeddah. और ये क्या है, जो भी ये ट्रीटमेंट भी लेता है उससे उसका इम्प्रूवमेंट माइंड का भी हो रहा है और शार्प, he is very sharp now. Most important, when giving the medicine, my child also very cooperate to me to take the medicine. He is remembered to us, please give me the medicine, Ayu Shakti, you forget, but don't forget and give me on time. Most important, ये medicine से इसका resistance force बहुत बढ़ गया है and very active now. और एक है ये मेडिसिन से उसका मेमोरी भी काफी शार्प हुआ है। लाइक 2 मेडिसिन इज देयर, एक बार देख लेगा तो वो याद रख लेगा वो चीज को बस। तो ये है कि वो अगर 1 टाइम यू हैव टू रीड, ही विल मेमोराइज फ्रॉम दिस मेडिसिन। और एक है कि ही इज डूइंग द 2 थिंग्स आर हियर नाउ, one Arabic madrasa also doing the study and doing the school also, and both are there in the class 1. Its meaning is first class everywhere now from this medicine.